आखिर किस देश का लाइटर बोतल को जला पाएगा? सबसे पहले आता है बांग्लादेश का लाइटर, लेकिन ये क्या, ये तो बोतल का कुछ नहीं कर पाता। फिर आता है चीन का लाइटर, ये भी बोतल को जलाने में नाकाम हो जाता है। और फिर आता है पाकिस्तान का बड़ा सा लाइटर, और ये तो बोतल का बाल भी बांका नहीं कर पाता। फिर आता है अपने देश यानी कि इंडिया का लाइटर, लेकिन उसे देखने से पहले क्या मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती मान लिख। और ये क्या दोस्तों, इंडिया के लाइटर ने तो बोतल को आसानी से जला दिया और जीत गया।